आपने देखा होगा कि बहुत लोग रात में सोते ही खराटे लेते हैं, पर बात ये नहीं कि खराटे लेते हैं। जब आप इनसे पूछोगे कि भाई तू कल रात में ले रहा था खराटे, तो ये मानने को तैयार ही नहीं है। देखो, जब हम जागते हैं तो हमारी बॉडी के मसल एक्टिव रहते हैं, लेकिन जैसे ही हम सो जाते हैं या फिर गहरी नींद में चल जाते हैं तो यही मसल रिलैक्स हो जाते हैं या फिर थोड़े से सिकुड़ जाते हैं। हम सांस कहाँ से लेते हैं? नाक और मुंह से, जो कि विंड पाइप से होती हुई हमारे फेफड़ों के अंदर जाती है। पर जैसे ही हम गहरी नींद में जाते हैं तो यही विंड पाइप सिकुड़ जाता है और बॉडी को सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है। और जैसे ही हम सांस खींचते हैं तो यही विंड पाइप वाइब्रेट होता है और इसी वाइब्रेशन से कोई सो नहीं पाता है।